अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? वेलकम टू माय चैनल। आज की रेसिपी सब घर वालों के लिए सर्दियों में बहुत ज़रूरी हो जाती है, वो है येलो मिल्क। और मैं बना रही हूँ साथ में येलो टी। सबसे पहले हम येलो मिल्क बनाते हैं। उसके लिए मैंने 1 ग्लास लिया है दूध का। उसके अंदर मैंने फ्रेश डाल रही हूँ हल्दी। इसको मैंने क्रश कर लिया है। हाफ़ टी स्पून सिर्फ डालनी है हमने। अब हम इसको कुछ देर बॉईल करेंगे। फ्लेम लो ही रखेंगे हम। अब मैं इसमें कुछ और स्पाइसेस डालूँगी। अब मैं इसके अंदर 1 इलायची डालूँगी, सब्ज़ इलायची। अब मैं इसके अंदर डालूँगी 2 लौंग, सिर्फ 2 ही डालने हैं हमने। फ्रेंड्स, ये जो दूध मैं बना रही हूँ येलो मिल्क, ये बहुत फ़ायदेमंद है। स्मोक और फोक के दिनों में ये बहुत रिलीफ़ देता है। जो सांस नहीं आता या प्रॉब्लम होती है लंग्स में, उसमें ये बहुत फ़ायदा देता है। अब इसके अंदर 2 या 3 हम काली मिर्च डालेंगे। अब मैं इसके अंदर डालूँगी दालचीनी का हाफ़ इंच, ज़्यादा नहीं डालना हमने, सिर्फ हाफ़ इंच डालेंगे इसकी एक छोटी सी स्टिक। इसको अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स कर देंगे। मैं इसके अंदर डालूँगी 1 चम्मच शक्कर का। अगर आपने शक्कर ना डालनी हो, आप स्किप भी कर सकते हैं या फिर आप इसकी जगह हनी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने हनी डालना हो तो बाद में डालिएगा, जब हम इसको कप में डालेंगे तब हनी डालेंगे। अगर आपने शक्कर डालनी है तो इस टाइम डाल दें। अगर आप 3 से 4 दिन ये दूध रात को सोने से पहले पीते हैं तो यकीन जाने आपको जो गले में जो रेशा गिरता है या बलगम होती है या खांसी है, उससे आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। हल्दी बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं इसके हमारी अगर हम इसका इस्तेमाल सही तरीके से करें तो। कोशिश करें, आजकल सर्दियां हैं, फ्रेश हल्दी आ चुकी हुई है मार्केट में, वो लें और उसका इस्तेमाल करें। अब हम इसे अच्छे से छान लेंगे। 1 कप में निकाल लें। मैंने 1 कप बनाया है। इसको रात को सोने से पहले पिया जाए, परफेक्ट है। हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट है ये। अब हम दूसरी टी बनाते हैं। उसके लिए मैंने 1 कप लिया है पानी का। जब पानी गर्म होने लगेगा तो इसके अंदर हम करी लीव्स डालेंगे। करी लीव बहुत बेनिफिट्स हैं इसके। ये हमारे गले को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है इससे। आप इसको डालें और इसको हल्का सा बॉयल होने दें लो फ्लेम पे। अब मैं इसके अंदर कुछ स्पाइसेस डालूँगी। सबसे पहले मैंने हाफ़ इंच इसमें डाली है एक टुकड़ा, जिसे कहते हैं छोटा सा दालचीनी का। इसी तरह मैं इसमें 2 से 3 काली मिर्च डालूँगी और 2 ही मैं डालूँगी इसके अंदर लौंग। और इसके अंदर भी हल्दी जाएगी। हल्दी जो है वो उसको भी मैंने क्रश किया हुआ है और वो भी हाफ़ टी स्पून है। 1 कप के हिसाब से, 1 गिलास के हिसाब से हाफ़ टी स्पून हल्दी बहुत है। इस येलो टी के बहुत फ़ायदे हैं। आप इसको दिन में 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे भी जो आजकल सबको खांसी हो रही है उससे बहुत रिलीफ मिलता है। आप अगर दिन में 2 बार ले रहे हैं, आप यकीन जानें कि आपकी खांसी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। और ये इसके बेनिफिट्स भी हैं। मेडिसिन की निस्बत इसका ज़्यादा इस्तेमाल करें, आपको दवाइयों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस टी को यूज़ करते हैं। मैंने इसके अंदर 1 इलायची भी डाली है, उससे अच्छा फ्लेवर हो जाता है। आई होप कि मेरी इन दोनों रेमेडी से आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। आप इसका इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि मैंने ये खुद यूज़ की हैं, इसलिए मैंने आपको ये बताई हैं। इससे मेरा फैमिली वालों का सबके ही गले ख़राब थे जो हमने यूज़ की है। बहुत इसके फ़ायदे हैं। कुछ देर मैंने इसको लो फ्लेम पे कुक किया है। अब मैं इसके अंदर हल्दी डालूँगी। मैंने हाफ़ टी स्पून डाला है इसके अंदर और मैंने क्रश करके फ्रेश लिए और इसको मैंने ढाँप दिया है और मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। 2 से 3 मिनट के बाद हम इसको अच्छे से हल करेंगे और इसको कप में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसका इस्तेमाल करें, आपको खुद पता चलेगा कि ये कितनी अच्छी रेमेडी है और इसका इस्तेमाल आपको कितना फ़ायदा देता है। मैंने इसके अंदर भी 1 टेबलस्पून शक्कर डाली है।
आप शक्कर का इस्तेमाल करें या आप बाद में हनी का इस्तेमाल करें, वो आप पर डिपेंड करता है, दोनों ही फ़ायदेमंद हैं। अब हम इसे कप में निकालेंगे। अब मैं इसे कप में निकालूंगी। कप में निकालने के बाद मैं इसमें हाफ़ लेमन स्क्वीज़ कर दूंगी। आई होप कि आपको ये रेसिपी जो मैंने बनाई है विंटर के हिसाब से, मौसम के हिसाब से आपको पसंद आएगी। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके लिए नई रेसिपी, हेल्दी रेसिपी लेके आऊँगी। तब तक के लिए इजाज़त दें। हेल्दी खाएं, हेल्दी रहें, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।